अल्फिया स्कूल, ठीक है ना। बोर्ड मैंने स्टार्टिंग में भी दिखाया है, अगेन मैं दिखा देता हूँ, अल्फिया पब्लिक बॉयज़ स्कूल, बॉयज़ एंड गर्ल्स। अब यहाँ पे हमने पढ़ा है, ठीक है ना। इसके यहाँ पे भी कमरे थे और वहाँ पे भी कमरे थे। ये एक लाइन बची हुई है कमरों की, बाकी सारे कमरे गिर गए हैं, ठीक है ना। ये पानी की सिचुएशन है, अभी पानी हमारे घुटनों तक यहाँ पे आ रहा है। ये रोड पे हम हैं, ठीक है ना। नीचे जाएंगे तो साफ ज़ाहिर है पानी ज़्यादा है। अभी आगे जाते जाएंगे तो मैं आपको साथ साथ अपनी भी बस्ती दिखाऊंगा।